अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, ये मेरे पास लोगान कंपनी का डक स्प्लिट एसी की किट आई थी एयर कंडीशन की। तो ये F2 का एरर दे रही थी। बस F2 का एरर दे रही थी। इसको मैंने ना काफ़ी चेक किया, ये भी लगा दी, इसको रेजिस्टेंस भी लगाई सेंसर की जगह से, इसके दूसरे सेंसर भी लगा के चेक किए, बदल के चेक किए, इसके ये ऑटो कपलर भी बदल के चेक किए। तो सारा इसमें फॉल्ट ये निकला कि इसका ये देखें, ये वाला सेंसर जो है ना, ये वाला इसका ये कैपेसिटर ख़राब था। तो मैंने ये दोनों सेम इसी के लगे हुए हैं, इसी के वैल्यू पे। ये थोड़ा या मुझे मिला नहीं, मैंने थोड़ा सा बड़ा लगा दिया इसे। तो और इसको पल्स आनी थी इधर से, इस ऑटो को पल वो नहीं अब आ गई थी ओके की। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये किट ओके हो गई है। अभी ये देखें सारा काम कर रही है। ये इसकी चल रही है इंडोर की, वो इसकी आउट भी निकली हुई है। वो देखें, ये देखें, ये बंद होगी। अभी लगाऊंगा तो ये देखें आवाज़ आ रही है। और भी ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। ये मेरे पास ना कैपेसिटर जो लगाया मैंने, ये 100 UF 16 वोल्ट का था, लेकिन मैंने इसकी जगह में 220 UF 16 वोल्ट का लगा दिया। ये मुझे मिला नहीं, तो लिहाजा ये किट अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गई है। एरर भी नहीं आ रहा, सारी ओके चल रही है। ये F2 का एरर दी। ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा लाइक शेयर करें। मेरे देखने वाले वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाएं, तो ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। ओके।